क्या हो अगर जंगल का सबसे ताकतवर बाघ छींक दे और पूरा जंगल हिल जाए। देखिए ये मजेदार कहानी। शांत जंगल में एक ताकतवर बाघ आराम से सो रहा था, लेकिन अचानक उसकी नाक में गुदगुदी होने लगी और फिर आह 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 चू। पूरी जंगल हिल उठा। हिरण भागा, बंदर चिल्लाया, खरगोश छिप गया, सबको लगा कयामत आ गई। फिर एक शरारती तोते ने भी वहीं छींक दोहरा दी, हा चू। बाघ हैरान था। अरे, मेरी छींक थी या किसी और की? हा हा हा। और ऐसी ही मजेदार कहानियों के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करो। रोर।